हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फिट क्रेजी। अभी बजे हैं सुबह के 5 और आज का जो वीडियो होने वाला है वो कुछ व्लॉग टाइप में रहेगा। हम सुबह का हमारी रनिंग वगैरह और एक्सरसाइज वगैरह आपको दिखाएंगे। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा जो रूट है वो है तहसील से चंडीगढ़ मंदिर तक, जिसमें अप्रॉक्स 2 किलोमीटर के स्ट्रेट अपहिल है और ये टोटल 4 किलोमीटर का ट्रैक है, जिसमें सुंदर सुंदर नज़ारे देखने को मिलते हैं। आगे आपको दिख जाएंगे। और ये मेरे दोस्त आते हुए। तो हम पहुंच चुके हैं अपनी डेस्टिनेशन पर, जो है चंडिका माता का मंदिर। हाँ, अपने तहसील से शुरू किया था दौड़ना, तो यहाँ तक का काफ़ी टाइम लग गया। ये हैं कुछ दोस्त मेरे, बाकी कुछ पीछे ही रह गए हैं, 2-3।
एक्सरसाइज पूरी हो चुकी है। अब हम नीचे को जा रहे हैं यहाँ रास्ते से। आपको एक छोटा सा व्यू दिखाता हूँ बागेश्वर का, यहाँ से जहाँ से हम तोड़ने जाते हैं वहाँ से। ये हैं कुछ दोस्त मेरे। ऊपर है चंडी का मंदिर और आप ये देख सकते हैं। ये है कुछ एक व्यू यहाँ का। ये है बागेश्वर का एक प्रसिद्ध मंदिर, बागनाथ मंदिर। सामने पे है नीलेश्वर का मंदिर। दौड़ने के बाद हम आ चुके हैं थोड़ा रिलैक्स करने, जो कि हम यहाँ बैठ के करने वाले हैं नदी में। Hey, thanks for watching this video. Do like and subscribe. Thank you.